हेलो फ्रेंड्स, इस सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। मैं बहुत दिन के बाद एक वीडियो बना रहा हूँ। बहुत दिन हो गया आपके लिए वीडियो नहीं बनाया था। अभी लेकिन कंटिन्यू आपके लिए वीडियो अपलोड करते रहूँगा। ये वीगर्ड इंडक्शन है। इसमें पावर का प्रॉब्लम है, पावर सप्लाई नहीं आ रहा है, मतलब डेड है। देखते हैं प्रॉब्लम क्या है। मैं ऑलरेडी नोट निकाल चुका हूँ, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं नोट निकाल दिया हूँ। देखिए, ये फ्यूज चले गया है, फ्यूज गया है, मतलब शॉर्ट सर्किट है। तो जब भी फ्यूज जाता है हम लोग डायरेक्ट फ्यूज नहीं डालते, क्योंकि शॉर्ट सर्किट के लिए पहले शॉर्ट सर्किट चेक करना पड़ता है। तो इंडक्शन में क्या है कि जैसे एसी सप्लाई जाता है तो डायरेक्ट जाता है रेक्टिफायर में, और रेक्टिफायर से मॉस्फेट में जाता है हाई वोल्ट सप्लाई। कोयल के थ्रो से कलेक्टर में सप्लाई जाता है प्लस, और तो मॉस्फेट का थर्ड पिन है अर्थिंग, अर्थिंग में जाता है वो। और दूसरा सप्लाई है हमारा कंट्रोल आईसी के लिए जाता है, 5 वोल्ट निकलता है, 18 वोल्ट निकलता है, वो अलग है। लेकिन जब भी फ्यूज उड़ रहा है मतलब हाई वोल्ट शॉर्ट होगा, क्योंकि मॉस्फेट डायरेक्ट सप्लाई दिया है, प्लस को हाई वोल्ट हो जाता है, इसमें 250 वोल्ट। तो मॉस्फेट को शॉर्ट के लिए पहले चेक करते हैं। देखिए, ये शॉर्ट बता रहा है, ठीक है। तो मैं मॉस्फेट को निकालता हूँ। निकाल दिया। देखिए, सेट बता रहा है। अब मैं नया वाला आपको दिखाता हूँ। ये नया वाला है। देखिए, कुछ भी नहीं बता रहा है। देखिए, कुछ भी नहीं बता रहा है, मतलब शॉर्ट नहीं है, ये नया है। ये वन साइड ही बताएगा। और ये आपका पुराना वाला देखो, पूरा दोनों साइड बताए। मतलब
ऑल राइट, ठीक है। ये खराब है, इसको हम बदलते हैं। बंद है। ठीक है, ठीक से सोल्डरिंग हो गया, ठीक से सोल्डरिंग हो गया। अभी शॉर्ट नहीं बता रहा है, ठीक है। तो इसको फिटिंग करते हैं, तो उसके बाद फिटिंग करके पहले फ्यूज बांध देता हूँ, उसके बाद फिटिंग कर चेक करते हैं। अभी तो लाइट चली गई है, थोड़ा इंतज़ार करते हैं। हो गया है, पावर सप्लाई दिया हूँ, पावर कोड दिया हूँ, तो देखिए लाइट भी आ गया, सप्लाई चालू हो गया। तो पानी गर्म हो रहा है कि नहीं देखते हैं। देखिए गर्म हो गया, ठीक है। थैंक यू, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू। हाँ दोस्तों, आखिर में आपको बताना चाहता हूँ कि मॉस्फेट है ना, इंडक्शन का अलग अलग नंबर का आता है, अलग अलग कंपनी में, अलग अलग इंडक्शन का कंपनी में अलग अलग मॉस्फेट आता है, मॉस्फेट का नंबर, लेकिन इसका कनेक्शन सेम है, उसका जो पिन आउट वो सेम है। अब ये 3 पिन है, इसमें भी 3 पिन ही है, अलग अलग है, अलग नंबर है, डिजाइन भी अलग है, लेकिन 3 पिन इसमें भी है, इसमें भी 3 पिन है। हमेशा बीच वाला में ना हाई वोल्ट सप्लाई रहता है, मतलब कलेक्टर टाइप का, और ये है सर्च पिन जो कि ग्राउंड में रहता है।
और ये है स्टार्टिंग वोल्टेज आता है जो बेस टाइप का काम करता है। ठीक है दोस्तों, इसमें भी सेम वही है, बाकी जितना मॉस्फेट है ना इंडक्शन में जितना यूज हो रहा है सेम इसी कैटेगरी में। गेट, ड्रेन, सोर्स, ये ग्राउंड वाला है और इसमें प्लस सप्लाई आता है और ये है स्टार्ट ऑफ वोल्टेज सप्लाई आता है। तो आपको इसको मान के चलना पड़ेगा कि कहाँ सप्लाई आता है और कहाँ ग्राउंड वोल्ट रहता है। और इसमें स्टार्टिंग वोल्टेज आने से ही मॉस्फेट वर्किंग में आता है, फिर अपना कॉइल प्लेट को हीट करने के लिए परफेक्ट काम करता है। ठीक है दोस्तों, और मैं आपको धीरे धीरे एक एक वीडियो करके दिखाऊंगा, अच्छा वीडियो बनाऊंगा, अच्छा तरीके का फॉल्ट फाइंडिंग बताऊंगा। मेरे चैनल को देखते रहिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।